নমস্কার আপনারা দেখছেন ইনস্টা খবর আমি অনুশ্রী ভারতের হকের জল আর বাইরের পথে নয় গর্জে উঠলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী এক স্পষ্ট বার্তা দেশের প্রতিটি নাগরিকের জন্য আজ এক গুরুত্বপূর্ণ ভাষণে প্রধানমন্ত্রী কি জানালেন চলুন আমরা দেখে নি जिन पर चर्चा करने के लिए ही कोई तैयार नहीं था डर था कि कहीं वोट बैंक नाराज हो जाए तो अब मैं बैठे लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था महिलाओं के हित में मुस्लिम परिवारों के हित में हमारी सरकार ने ट्रिपल तलाक के विरुद्ध कानून बनाया वक्त कानून में जरूरी सुधार की जरूरत भी अनेक दशकों से महसूस की जा रही थी लेकिन वोट बैंक को खुश करने के लिए इस नेक काम को संशोधन किए गए हैं जो सही मायने में मुस्लिम माताओं बहनों गरीब मुसलमान पसबंदा मुसलमानों के काम आएगा साथियों एक और बहुत बड़ा काम हुआ है जिसकी चर्चा उतनी नहीं होती ये काम नदियों से जोड़ने से जुड़ा है अभी पानी के संबंध में अतिदेव जी ने पूछा क्या करेंगे दशकों तक हमारी नदियों के पानी को तनाव का झगड़े का विषय बनाकर रखा गया लेकिन हम शुरू किया है केन बेतवा लिंक परियोजना पार्वती काली सीन चंबल लिंक परियोजना इनसे लाखों किसानों को फायदा होगा वैसे आज पहले भारत के हक का पानी भी बाहर जा रहा था अब भारत का पानी भारत के हक में बहेगा भारत के हक में रुकेगा দীর্ঘদিন ধরে জল নিয়ে আন্তর্জাতিক জল চুক্তি প্রতিবেশী দেশের সঙ্গে টানা পড়েন আর দেশের কৃষক ও সাধারণ মানুষের উদ্বেগ এই সব মধ্যেই প্রধানমন্ত্রী মোদীর এই মন্তব্যকে রাজনৈতিক মহল দেখছে এক শক্ত বার্তা হিসেবে দেশের জলনীতি কি এবার নতুন পথেই হাঁটবে ভারতের হকের জল এবার কি সত্যি থাকবে দেশের জন্য এই প্রশ্নের উত্তর সময় দেবে আপাতত নজর প্রধানমন্ত্রীর জলদূত বার্তার প্রতিক্রিয়ায় আপনারা দেখছেন ইনস্টা খবর সঙ্গে থাকুন এখন খবর এই পর্যন্তই ধন্যবাদ